बोगीबिल। अभी हम लोग बोगीबिल में हैं और यहाँ पर वेट कर रहे हैं पार्सल लोग का तवांग जाने के लिए। अभी हम लखीमपुर रास्ता होके जाएंगे और आज हमारे साथ बॉम्बेला में स्टे करेंगे। बट मौसम आप देख सकते हो काफ़ी। तो दीपांकर और पार्थो कुछ देर बाद आ गए थे। एक्चुअली वो कुछ वेट कर रहे थे सामान लेने का, और अभी हम आप लोग को सिनेमेटिक्स व्यू दिखाएंगे बोगीबिल का। तो फ्रेंड्स, जैसे ही पार्थ और दीपांकर आए हम बोगीबिल से निकल गए, और क्योंकि हमें जितना जल्दी आज अरुणाचल भालुकपुंग पहुंच जाए तो उतना अच्छा था, क्योंकि मौसम भी ख़राब था और बारिश भी हो रहा था। मेरा टायर भी, जो बाइक का टायर था, वो पंचर हो गया था, जो मुझे पता नहीं चला। जैसे ही मैं विश्वनाथ चराली पहुंचा, वहाँ मैं देखता हूँ कि मेरा टायर पूरा फ्लैट है। बट होपफुली मेरी किस्मत अच्छा था कि जहाँ पर पूरा फ्लैट हुआ उसके साइड पे ही टायर पंचर का दुकान था। और ये जो वीडियो है ये है विश्वनाथ चराली का, जहाँ हमने अपना लंच किया और फिर हम डायरेक्टली भालुकपुंग के लिए निकल गए, क्योंकि हम बिल्कुल भी लेट नहीं करना चाहते थे। ऑलरेडी बहुत लेट हो गया था टायर पंचर की वजह से। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, फाइनली हम लोग भालुकपुंग में थे और यहाँ पर रूम में मिल गया था 2000 का 3 बेडरूम मिल गया था। फिर हम लोग यहाँ पर सुबह उठ के फ्रेश हो गए, मैगी बना लिया और पैकिंग वैकिंग सब कर लिए। अभी हमें जाना है। आज मौसम भी वैसे काफ़ी क्लियर है, तो मैं बाहर का व्यू दिखाता हूँ अभी। ये आप देख सकते हो, वैसे मौसम काफ़ी क्लियर है आज। मौसम फुल क्लियर, धूप निकला हुआ है, मस्त है। आज गर्मी लगेगी, मतलब पिछले 3-4 दिन से पूरे बारिश ही हो रहा था, तो आज मौसम क्लियर है। तो फिर अभी हम लोग यहाँ से जस्ट निकलने वाले हैं, सब कुछ रेडी पैक हो गया और आप लोग सब मिलेंगे सीधे। देखते हैं यार आज स्टे कहाँ करते हैं। आज डाउट है कि दिरांग में स्टे करेंगे या फिर शांति में। डाउट है यार, तवांग तो हम पहुँचने से रहे नहीं, क्योंकि तवांग बहुत दूर हो जाएगा। 300 किलोमीटर रास्ता भी ऊपर खबर है, तो देखते हैं कब तक मिलते हैं। बाकी व्यू इधर का, उधर एक टेम्पल टाइप भी कुछ है, वो उधर है, अच्छा है। तो उसके बाद मिलते हैं। अभी हम लोग यहाँ से निकलते हैं फटाफट और आप लोग से मिलते हैं दिरांग या फिर तवांग। ओके, बाय बाय। यहाँ पर अभी हम लोग पैकिंग कर रहे हैं। सो ये हमारा लगेज है यहाँ पर, और ये बाइक यहाँ रस्सी में बांधेंगे। विशेष को छूटा तो नहीं ना? ठीक है, अभी पैकिंग करके फिर कहाँ रुकेंगे आज? कहाँ रुकेंगे आज देखते हैं ना, दिरांग शांति कहाँ तक पहुँचते हैं। सो फ्रेंड, अभी हम लोग यहाँ पर वेट कर रहे हैं किसी अननोन पॉइंट पर, और इधर का व्यू कुछ ऐसा है, पीछे देख सकते हो आप। सो फ्रेंड्स, ये दोनों आ गए हैं वापस। ओए, पहनूंगा नहीं मैं। दोनों वापस आ गए। कैसा लगा? किसका पाँव काँप रहा था? पार्थो का पाँव काँप रहा था कि उसने रात को माल खा के मुट्ठी मार लिया था। तो माल खाने के बाद जैसे मेरे बाप देख रहे थे, क्या मेरे बाप बोले तुम लोग क्या करने गया था ना वहाँ पर। आपका बेटा बहुत हरामी है, ठीक है। तो अभी हम लोग कहाँ जाएंगे? अकेला चला रहा हूँ बाइक, अकेला। नहीं, अभी कहाँ जाएंगे? कहाँ होता? टेंगा वैली जाएंगे, वहाँ पर गीता का घर। अच्छा, गीता के घर जाके सब्जी भात खाएंगे। नहीं है गीता केला। और गीता नहीं है, दूध खाएंगे, दूध पियेंगे। हाँ, दूध पीएंगे। और ठीक है, दूध पियेंगे। भैंसा का दूध। मिलते हैं टेंगा वैली में। बाय बाय।
तो यार अभी हम टेंगा वैली जस्ट पहुंचने वाले हैं, थोड़ी दूर रुके हैं और यहाँ व्यू आ रहा है ना यार, मैं तो सोचा मैंने आपको रुक के एक बार दिखा दूँ। ये दिखा यहाँ पर मीन्स ये देखो क्या व्यू है, लिटरली काफ़ी ज़्यादा मस्त व्यू है यार। तो वेट कर रहे हैं, शायद आएंगे अभी वो, मिलते हैं अभी हम आपसे बस मेरे बाद। बाय बाय। यहाँ हम फंस गए विशित, क्या हमें लंच करने के लिए कितना दूर जाना पड़ेगा? यार हमें लंच करने के लिए जाना है इधर अपोजिट, और हमें एक्चुअली जाना क्या है मैं दिखाता हूँ। और हमें एक्चुअली जाना है इधर सेलापासा डिरांग, और लंच करने के लिए हमें जाना पड़ेगा इधर 6 किलोमीटर दूर। तो ये है प्रॉब्लम। अभी हम इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन पता नहीं क्या मिलेगा। वैसे बैठ के हम व्यूज़ का मज़ा ले रहे हैं बिल्कुल, और कर सकते हैं।